में और आपके साथ मैं हूं डॉली भाटिया। दर्शकों, जैसा कि आप जानते हैं कि सी हेल्थ एक ऐसा कार्यक्रम है जिसके माध्यम से हम आप तक पहुंचाते हैं कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां आपके स्वास्थ्य से संबंधित, आपके हेल्थ से संबंधित कुछ ऐसी बातें हम आप तक पहुंचाते हैं कि किस तरीके से आप स्वस्थ रह सकते हैं, किस तरीके से आप बीमारियों से बच सकते हैं। और एक बार फिर से हम हाजिर हुए हैं आप सभी के बीच इसी खास चर्चाओं को लेकर के कि किस प्रकार आपकी जो नींद में आप खराटे लेते हैं उसका क्या असर पड़ता है, किस वजह से आप खराटे लेते हैं। इस विषय पर आज हम चर्चा करेंगे क्योंकि एक बहुत कॉमन सी बात हो गई है नींद में खराटे लेना। इस वजह से दूसरे लोगों को भी डिस्टर्बेंस होता है और आपके साथ किस तरह की आगे दिक्कतें आएंगी, इस विषय पर भी आज हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले आपको बता दें कि आज हमारे साथ इस चर्चा को खास बनाने के लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर सचिन गोयल। तो चलिए स्वागत कर लेते हैं इनका। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर हमारे स्टूडियो में। जी दर्शकों, आज हमारे साथ डॉक्टर सचिन गोयल हमारे स्टूडियो में मौजूद है जो कि कंसल्टेंट फिजिशियन है, जिनसे आज हम चर्चा करेंगे कि किस प्रकार जो नींद में लोग खराटे लेते हैं इसका क्या असर पड़ता है, आखिर क्यों लेते हैं लोग नींद में खराटे। चर्चा को आगे बढ़ाना चाहेंगे। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे कि किस वजह से खराटे लिए जाते हैं, ये आपसे जानना चाहेंगे। खराटे के ऊपर जो गले में जो सांस की नली है उसके बीच में मसल होती है जो कि खुली रहती है। नॉर्मली जब हम सोते हैं तो जो हमारी मसल है वो लैक्स हो जाती है और वो रास्ता रुक जाता है। नॉर्मल पेशेंट्स में क्या होता है कि उसकी मसल टोन इतनी ज़्यादा होती है कि रास्ता खुला रहता है तो वो बंद नहीं होती है, तो इसलिए खर्राटे नहीं आते हैं। जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती जाती है या फैट बढ़ता जाता है या आपके कोई ऐसी बीमारी हो जिसमें कि मसल की जो स्ट्रेंथ है वो कम हो जाए तो वो सोते में वो पैसिव के कारण उसकी नस रुक जाती है, जिसके कारण खर्राटे आने लगते हैं। जी, अगर हम बात करें ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया की, तो इसमें क्या होता है? ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया एक ऐसी बीमारी है जिसमें ये सांस की जो रुकावट है सोते में वो उस हद तक बढ़ जाती है कि मरीज के अंदर सांस नहीं जा पाती है, जिसके कारण उसकी नींद का जो वो है वो टूट जाता है और उसको जग के एक्टिव एकदम मसल स्ट्रेंथ बढ़ानी पड़ती है जिससे कि उसका रास्ता खुल जाए और दोबारा सांस आने लगे। जी, तो खर्राटों का इससे क्या मतलब कनेक्शन? खर्राटे इसलिए होते हैं क्योंकि जब आपका कोई रास्ता छोटा हो जाएगा, आप जोर से सांस लेंगे तो जो आवाज आएगी उसके कारण ये खर्राटे आते हैं, उसको रास्ता खुला रखने को। जी, अब हम बात कर रहे हैं खर्राटों की, तो अब हम आपसे जानना चाहेंगे कि जो लोग खर्राटे लेते हैं उनके साथ किस किस तरह की और प्रॉब्लम सामने आती है। जो लोग ज्यादा खर्राटे लेते हैं वो अल्टीमेटली स्लीप एपनिया में ही लैंड अप कर जाते हैं, तो उसके कारण उनकी लाइफस्टाइल पूरी चेंज हो जाती है। जैसे सुबह सोकर उठेंगे बहुत ही लिथार्जी रहेंगे, मतलब बिल्कुल कमजोर से रहेंगे, सिर में दर्द रहेगा, पूरे दिन वीकनेस रहेगी और धीरे धीरे इसके कारण जो याददाश्त है वो कम होती जाएगी, बीपी जो है वो अनकंट्रोल्ड होता चला जाएगा और डायबिटीज़ तो बिल्कुल ही अनकंट्रोल्ड हो जाएगी। जी, तो पता चलिए आप स्कूटर पर जा रहे हैं, स्कूटर चलाते चलाते आपकी झपकी लगी, एक्सीडेंट हुआ और आपके हेड इंजरी हो गई। जी, तो इसलिए स्लीप एपनिया का इलाज बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज आपका धीरे धीरे मेंटल स्टेटस बिल्कुल डिप्रेशन टाइप का हो जाता है, क्योंकि जब आप सो के उठते हैं तो सिर में दर्द, बॉडी लिथार्जी, किसी काम का मन नहीं करता आपके, और टीवी देखते देखते सो जाएंगे आप। ऑफिस में बैठे हैं, पता चलिए आप काम कर रहे हैं, जरा सा फ्री हुए आप सो जाते हैं। जी, तो काफी सारी ऐसी दिक्कतें आती हैं जो सिर्फ खर्राटे लेने से ही एक व्यक्ति के साथ पेश आ सकती हैं। दर्शकों, आज हमारे साथ डॉक्टर सचिन गोयल हमारे स्टूडियो में मौजूद है, जिनसे हम चर्चा कर रहे हैं कि किस प्रकार जो लोग खर्राटे लेते हैं उनके साथ किस किस तरह की दिक्कतें सामने आती हैं। और जो हम बात कर रहे हैं ओएसए की, यानी कि ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, आखिर ये क्या होता है, इसके लक्षण क्या होते हैं, इस विषय पर भी आज हम चर्चा करेंगे। तो चर्चा को आगे बढ़ाते हुए बात करना चाहेंगे, अभी हम बात कर रहे थे ओएसए के बारे में, अब हम आपसे इसके सिम्टम्स जानना चाहेंगे। सिम्टम्स में मरीज यही कहता है कि साहब मैं सोता हूँ तो सुबह सो के उठता हूँ तो मेरे को हेडेक रहता है, याददाश्त कम होती जा रही है और किसी काम में मन नहीं लगता, कि दिन में बैठे बैठे ऑफिस में बैठे जरा सा फ्री हुए झपकी लग गई, टीवी देख रहे हैं झपकी लग गई, गाड़ी चलाते में तो झपकी आ जाती है। तो इसमें क्या, दिन में बैठे बैठे सोना, याददाश्त कम होना, अर्ली मॉर्निंग हेडेक होना, डायबिटीज़ अनकंट्रोल्ड होना, बीपी कंट्रोल नहीं होना, और सबसे पहला सिम्टम होता है कि जो आपका बेड पार्टनर है वो कहेगा भाई ना तो आप सोते हो ना मुझे सोने देते हो, और पूरे टाइम खर्राटे लेके बहुत परेशान होता है। स्लीप पार्टनर ही आपको बताता है कि आप सोते सोते सांस रुक जाती है आपकी और बहुत आवाज़ करते हैं। जी, क्या कर सकते हैं हम इसमें इस तरीके से, क्योंकि वो जो व्यक्ति जो सो रहा है उसे तो पता नहीं होता है कि वो खर्राटे भी ले रहा है, तो इस विषय में क्या करना चाहिए? इसके लिए सबसे पहले एक जांच होती है, स्लीप स्टडी,
जी जो स्लीप की एक्चुअली क्या है, नॉर्मल 4 साइकिल होती हैं जी 3 स्टेजेस होती हैं, NERM और एक होती है REM। NERM में फर्स्ट स्टेज होती है 5 to 7%, सेकेंड स्टेज होती है 20 to 30%, जो डीप स्लीप की स्टेज होती है वो NERM 3 होती है, वो जनरली 25 से 30% होती है, और वो एक REM होती है वो 30% के आसपास होती है जी। जब हमारी ये स्लीप स्टडी में ये OSA हो जाता है तो पेशेंट जनरली सेकंड से स्टेज में ही ज़्यादातर रहता है, तो उसकी डीप स्लीप नहीं आ पाती, जिसके कारण कि उसकी स्लीप की जो फ्रेगमेंटेशन है साइकिल का, वो फ्रेगमेंटेशन हो जाता है और उसका डीप स्लीप नहीं होता, तो BP और डायबिटीज़ सब फ्लक्चुएट करने लगता है, और जब BP फ्लक्चुएट करता है तो ब्रेन में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, जिसके कारण वो धीरे धीरे याददाश्त कम होने लगती है उसकी। जी, हम बात कर रहे हैं OSA की। अभी आपने बताया कि जब व्यक्ति के साथ इस तरह की परेशानी आती है तो वो खर्राटे लेना शुरू करता है, उसका BP भी एबनॉर्मल हो जाता है और काफी सारी दिक्कतें उसके साथ में पेश आती हैं। तो आपसे जानना चाहेंगे इसका कारण क्या है, आखिर ये क्यों होता है? इसका कारण जनरली क्या है, सबसे पहला कारण है मोटापा। जी। मोटापे के कारण क्या होता है कि जो हमारा मसल है उसमें फैट जमा होना शुरू हो जाता है, उसमें स्ट्रेंथ कम हो जाती है। जगते में तो हमारी क्या है, मसल में एक्टिव टोन रहती है, तो हमें पता नहीं चलता, जैसे ही सोते हैं मसल की स्ट्रेंथ कम हो गई तो जो रास्ता है ऊपर का वो बंद हो जाता है, और जब फैट ज़्यादा जमा होता है तो सांस का जो रास्ता है वो सकरा होता चला जाता है, जिसके कारण ये सांस रुकने लगती है। जी। सबसे पहला कारण है मोटापा। अब मोटापे के कारण में डायबिटीज़, थायराइड, या फिर वो पेशेंट जिनके की किसी भी और बीमारी के कारण मसल की जो टोन है वो कम है, जैसे काफ़ी कॉमन बीमारी है डाउन सिंड्रोम, जिसमें कि बच्चों की जो है मसल टोन बहुत कम होती है, वो उनको जनरली 50 to 60% उन पेशेंट्स में ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया होता है। और किसी भी कारण मसल टोन कम हो जाए, जैसे आप एक्सेसिव अल्कोहल लेते हैं, उसके कारण आपकी पैसिव जो टोन है वो कम हो जाती है, तो आपकी स्लीप साइकिल वैसे ही डिस्टर्ब रहती है और अल्कोहल के साथ उसका और प्रॉब्लम हो जाता है। जी, आपने बताया कि मोटे लोगों के साथ ये दिक्कत बहुत ज्यादा पेश आती है, तो हम आपसे जानना चाह रहे हैं कि क्या पतले लोगों के साथ भी इस तरह की कोई दिक्कत पेश पतले लोगों के साथ जिनकी की मसल टोन किसी भी कारण कम है, या ऊपर जैसे टॉन्सिल्स काफ़ी बड़े हैं, एडिनॉइड्स हैं, उनका जो रास्ता किसी भी कारण सकरा हो जाता है, उनके ये बीमारी होने की संभावना ज़्यादा हो जाती है। और बच्चों की अगर हम बात करें तो बच्चे के साथ भी क्या इस प्रकार की समस्या देखने को बच्चों के कारण जिनमें टॉन्सिल्स ज़्यादा बड़े होते हैं या एलर्जिक बच्चे होते हैं, उनमें ये प्रॉब्लम ज़्यादा होती है, या कोई बच्चा एबनॉर्मल शुरू से है, उसके एबनॉर्मलिटी ऊपर है गले में, उसके भी ये प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। जी दर्शकों, आज हमारे साथ कंसल्टेंट फिजिशियन डॉक्टर सचिन गोयल हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं, जिनसे आज हम चर्चा कर रहे हैं कि आखिर ये बीमारी जो है OSA आखिर ये क्यों होती है और किस वजह से इसके जो कारण होते हैं क्या होते हैं। अभी उन्होंने बताया कि मोटापा इसका एक मेन कारण मान सकते हैं, और इसके अलावा भी अभी हम बात कर रहे हैं कि किस प्रकार इसके जो लक्षण है वो देखने को मिलते हैं। लोगों की जो नींद होती है वो डिस्टर्ब हो जाती है, आप खर्राटा लेना शुरू कर देते हैं, इसके साथ ही आपका ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल नहीं रहता, आपको काफी सारी दिक्कतों से जूझना पड़ सकता है। आगे भी हम चर्चा को आगे बढ़ाना चाहेंगे। यहाँ पे हमने बात की मोटापे की, अगर हम बात करें लाइफस्टाइल की, तो इसका इसमें कितना ज्यादा देखने को मिलता है? आपको लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन सबसे जरूरी होता है, चाहे आपके ब्लड प्रेशर हो, चाहे डायबिटीज हो, चाहे मोटापा हो। जी। आपको खाने में सबसे पहले आपको कार्बोहाइड्रेट्स और फैट कम करना पड़ेगा, आपको इनटेक अपना उतना रखना पड़ेगा जितना कि आप अपना आराम से ज़रूरी हो खर्च करने के लिए। ऐसा नहीं है कि आप खाते ज़्यादा हैं, चलते हैं नहीं, आपको रेगुलर फिजिकल एक्सरसाइज, वेट विद इन कंट्रोल रखना पड़ेगा, तो ये बीमारी काफ़ी हद तक कंट्रोल रहेगी। और अपना बीच बीच में आप लोग चेक कराइए, थायराइड तो नहीं हो गया, डायबिटीज़ तो नहीं हो गई, ये चेक कराना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज ये बीमारी डे बाय डे काफ़ी बढ़ती चली जाती है। जी डॉक्टर सचिन गोयल, हम बात कर रहे हैं इस बीमारी के ऊपर, तो यहाँ पे आपसे जानना चाहेंगे कि जैसे कि मौसम बदल रहा है तो हार्ट के जो पेशेंट्स हैं उनको भी सतर्कता बरतने की जरूरत है, अस्थमा के पेशेंट हैं उनके लिए भी काफी ज्यादा क्रिटिकल कंडीशन भी हो सकती है क्योंकि मौसम चेंजेस के साथ। तो अगर हम इस बीमारी को लेकर चले तो क्या मौसम के साथ साथ जैसे मौसम के कारण जो एलर्जिक पेशेंट्स हैं उनका जो ऊपर की गले में नसें हैं उसमें स्वेलिंग आ जाती है, रास्ता उनके OSA वाले पेशेंट के वैसे ही कम है, एलर्जी से उसमें हाइपर सेंसिटिविटी से वहाँ स्वेलिंग और आ जाती है, जिसके कारण वो रास्ता बंद होने की संभावना बढ़ जाती है
इसलिए बिल्कुल आपको एलर्जिक जो बीमारियां हैं उनसे बच के ही रहना बहुत जरूरी है। यानी हम कह सकते हैं कि मौसम जैसे बदल रहा है, हम गर्मियों से सर्दियों की तरफ जा रहे हैं, जैसे हम और चीज़ों का ध्यान रखेंगे कि बीपी कंट्रोल में होना चाहिए, और जो लोग एक्सरसाइज करते हैं, जो हार्ट के पेशेंट्स हैं, उनको भी काफ़ी ज़्यादा सतर्कता बरतने की ज़रूरत है। तो इसी प्रकार ये बीमारी भी जो है वो बदलते हुए मौसम में बढ़ सकती है, हम कह सकते हैं। तो चलिए दर्शकों, आज हमारे साथ कंसल्टेंट फिजिशियन डॉक्टर सचिन गोयल हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं, जिनसे आज हम चर्चा कर रहे हैं कि ओएसए क्या होता है। अभी हमने जाना कि किस तरीके से बदलते हुए मौसम में आपको सतर्कता बरतने की जरूरत है। जो लोग अस्थमा के पेशेंट, हार्ट पेशेंट हैं, जो बीपी से पीड़ित है, उन सभी ब्लड प्रेशर के जो पेशेंट हैं, उन सभी को अपना खास ख्याल रखने की जरूरत है। इसी प्रकार जो लोग ओएसए से, जो ऑब्स्ट्रक्ट स्लीप एपीनिया से जो लोग पीड़ित हैं, जो लोग बीमारी है, जो लोगों को जो खर्राटे ले रहे हैं, उनको भी अपना खास ख्याल रखने की जरूरत है। अपनी चर्चा को यूं ही रखेंगे जारी, लेकिन यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे।